जरा सोचिए, एक ऐसी आवाज जिसे दुनिया के हजारों लोग सुन रहे हैं, लेकिन उसका कोई सोर्स नहीं मिल रहा है, न कोई मशीन, न कोई रेडियो टावर, सिर्फ एक लो फ्रीक्वेंसी हम जैसी ध्वनि जो कुछ लोगों के कानों में बार बार गूंजती है। चाहे वह जंगल हो, रेगिस्तान हो या शांत पहाड़ी इलाका, यह आवाज केवल कुछ लोगों को ही सुनाई देती है और जब एक बार सुन ली तो जीवन भर उसका पीछा नहीं छोड़ती। क्या यह कोई सीक्रेट गवर्नमेंट एक्सपेरिमेंट है? कहीं यह भूमिगत एलियन अड्डे से आने वाली कंपन तो नहीं? या फिर स्वयं धरती की कोई रहस्यमयी चेतावनी? वैज्ञानिकों ने भी जांच की, पर वे इस ध्वनि को रिकॉर्ड नहीं कर पाए, सिर्फ सुनाई देती है कुछ चुनिंदा लोगों को। लोग कहते हैं यह आवाज उन्हें पागल बना रही है, नींद उड़ जाती है, चिंता बढ़ जाती है और कुछ मामलों में नाक से खून तक आ गया। क्या यह आवाज सच में किसी और दुनिया का संकेत है या हमारे ग्रह का कोई प्राचीन संकेत? क्या आपने कभी हम सुना है? कमेंट करके बताएं और ऐसे ही रोमांचक तथ्यों के लिए फैक्ट बीकन को सब्सक्राइब करना न भूलें।